हेलो। मैं हूँ डॉक्टर विजया कदम। आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज से हम देखने जा रहे हैं स्लीप एपनिया की सीरीज। तो देखती रहिए। एपनी में हवा का मार्ग जो रहता है, जहाँ से हवा पास होती है, वो हमारा थोड़ा सा श्वसन मार्ग छोटा या संकीर्ण हो जाता है। 3 टाइप्स ऑफ एपनिया होते हैं: ऑब्स्ट्रक्टिव, सेंट्रल एंड मिक्स्ड। ऑब्स्ट्रक्टिव मतलब ऑब्स्ट्रक्शन, जहाँ भी कुछ भी वह का मार्ग जो रहता है, श्वसन मार्ग, वो तंग रहता है, संकीर्ण रहता है। सेंट्रल में क्या होता है कि ब्रेन सिग्नल नहीं भेजता कि सांस लेने के लिए। और भी एक टाइप है मिक्स्ड, जो कॉम्बिनेशन रहता है ऑब्स्ट्रक्टिव और सेंट्रल। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया हमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में दिखता है। उसमें क्या होता है, श्वसन मार्ग कंप्लीटली या पार्शियली ब्लॉक रहता है। पहले पिक्चर में देख सकते हैं हम, सांस जा रही है, श्वास मार्ग खुला है। लेकिन सेकंड पिक्चर में देखिए ब्लॉकेज है, वहाँ का ऑब्स्ट्रक्शन है अपर एयरवेज का। अब देखेंगे रिस्क फैक्टर्स। जो ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया वो किन को ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है, वो अब हम देखेंगे। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया में तो मेजर रिस्क फैक्टर है एक्सेस वेट। जिनका ज़्यादा वेट रहता है उनको ज़्यादा से ज़्यादा ये ट्रबल आ सकती है। जिनका एयरवेज नैरोड है, मतलब शॉर्ट नेक है, उनको भी ऑब्स्ट्रक्शन आ सकता है सांस लेने में। क्रॉनिक नेजल कंजेशन यानी इन्फेक्शन हो सकता है, टॉन्सिलाइटिस हो सकती है, एडिनर्स हो सकता है, इन्फ्लेमेशन जो भी हो तो वहाँ ऑब्स्ट्रक्शन आ सकता है। जिनको डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन मतलब हाई बीपी है, उनको भी ये रिस्क ज़्यादा से ज़्यादा रह सकती है स्लीप ऑब्स्ट्रक्टिव डिस्निया की। फैमिली हिस्ट्री हो स्लीप एपनिया की, या एनी हैबिट हो स्मोकिंग या अल्कोहल की, वो भी इस रिस्क फैक्टर में आ सकते हैं। और जिनका प्रोफेशन बोलने का रहता है, मतलब प्रोफेसर हो या जो कंटिन्यूस बोलना पड़ता है, उन लोगों को भी ये रिस्क रहती है स्लीप ऑब्स्ट्रक्टिव डिस्निया की। इसमें पहला सिम्टम तो है स्नोरिंग, मतलब खर्राटा। खर्राटा उसको तो खुद को नहीं एहसास हो जाता, लेकिन औरों को पता चलता है। खर्राटे में क्या होता है, तो श्वसन मार्ग छोटा या संकीर्ण हो जाता है, तो हवा टकराती हुई जाती है, तो वो कंपन की आवाज है, वो है खर्राटा। खर्राटे के वजह से तो प्राणवायु भी कम जाता है, श्वास लेने में भी तकलीफ हो सकती है, और दूसरों को सोने में भी तकलीफ हो सकती है। रात भर हमारी नींद पूरी नहीं हो तो हमें दिन भर भी आलस्य या चिड़चिड़ापन या सर दर्द या ड्राउजी फील हो सकता है। स्लीप एपनिया की वजह से बहुत ही गंभीर समस्या उत्पन्न हो सकती है। हाइपरटेंशन, ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, शुगर की लेवल बढ़ जाती है। हाइपोक्सिया डेवलप होता है, मतलब प्राणवायु की मात्रा हमारे रक्त में कम हो जाती है और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है। प्राणवायु कम होने की वजह से हमें अंजाइनल अटैक्स या स्ट्रोक ऐसी गंभीर समस्या के हम शिकार बन सकते हैं। इस बीमारी के बारे में हमारे डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। इसका डायग्नोसिस अंडर मेडिकल सुपरविजन ही होना चाहिए। हमारे डॉक्टर हमारी एग्जामिनेशन, सिस्टम के एग्जामिनेशन करेंगे। हमारा वेट तो बढ़ा नहीं, उसके लिए हमारा बीएमआई चेक करेंगे। हमें इन्वेस्टिगेशन जैसे कि फ्लेक्सिबल एंडोस्कोपी है, ईईजी है, सेफेलोमेट्रिक रेडियोग्राफ्स, ये हमें करना पड़ता है। इन्वेस्टिगेशन में बहुत ही महत्वपूर्ण है वो है पॉलीसोमनोग्राफी, दैट इज स्लीप स्टडी। स्लीप स्टडी से हमें पूरा कंफर्म होता है डायग्नोसिस हमारा। स्लीप स्टडी से हमें बहुत ही अच्छा रिकॉर्ड मिल जाता है, जिसमें हमें ऑक्सीजन की मात्रा पता चल जाती है, हार्ट रेट है, ब्रीदिंग रेट है, ब्रेन अवेयरनेस के बारे में भी। स्लीप स्टडी हम हॉस्पिटल में भी कर सकते हैं, या अभी तो पोर्टेबल मशीन भी अवेलेबल है, तो हम घर में भी हमारा स्लीप रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब देखेंगे हम मैनेजमेंट। पहला जो है, जो सर्जरी नहीं चाहते वो उनके लिए ये नॉन सर्जिकल मैनेजमेंट है, वो देखते हैं। इसके लिए तो पहले हमें वेट मैनेज करना पड़ेगा, इसे डाइट करेक्शंस करने पड़ेंगे, अवॉइड फैटी फूड, और एक्सरसाइज का प्लान भी करना पड़ेगा। नशीले पदार्थों का सेवन नहीं करना है, सिगारेट स्मोकिंग भी नहीं, अवॉइड योर अल्कोहल इनटेक टू। हम पोजिशनल थेरेपी भी ले सकते हैं,
और CPAP मतलब कंटिन्यूस पॉजिटिव एयरवेज प्रेशर का जो मशीन रहता है उसका भी यूज़ कर सकते हैं। ये है CPAP मशीन, वहाँ मास्क रहता है और हवा का प्रेशर मेंटेन कर ले, वो पॉजिटिव प्रेशर क्रिएट करता है। जिनको स्लीप ऑब्स्ट्रक्टिव डिस्निया की शिकायत है उनके लिए CPAP मशीन लगाने से वो मास्क से हवा का प्रेशर बनाए रखता है, तो श्वास मार्ग खुला रहता है। सर्जिकल मैनेजमेंट में जो स्नोरिंग का मेन कॉज हो या ऑब्स्ट्रक्शन का मेन कॉज हो उसकी सर्जरी की जाती है। टॉन्सिलेक्टोमी है, एडिनोक्टोमी है, पैलेट सर्जरी भी है। सर्जरीज में तो पैलेट सर्जरी में पैलेटोप्लास्टी है, पैलेटोफेरेंजियोप्लास्टी की जाती है। मेन पार्ट जो है कि योगिक मैनेजमेंट, हम योगा से हम ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप की अपनिया कैसे क्योर कर सकते हैं इसके लिए देखेंगे, जिसमें से मैं आपके लिए आगे के कई एपिसोड में इन डिटेल इस योगिक मैनेजमेंट के बारे में बताऊंगी, जिसमें आपके लिए लाऊंगी ब्रीदिंग एक्सरसाइज है, सेक्शनल ब्रीदिंग है, ब्रीदिंग टेक्निक्स है, बंध मुद्रा, प्राणायाम, आसन, ओंकार और थ्रोट एक्सरसाइज के बारे में बताऊंगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगी योगिक मैनेजमेंट फॉर ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। प्लीज शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब माई चैनल. Subscribe my channel. Please hit the bell icon button so you get the intimation for the next video. Thank you for watching.